क्या तुम्हें पता है, अगर तुम चिप्स खाने से पहले उसे माइक्रोवेव में सिर्फ 5 सेकंड गर्म करो तो क्या होता है? नहीं नहीं, चिप्स फटता नहीं है, बल्कि उसका असली स्वाद वापस आ जाता है। ज्यादातर पैकेट वाले चिप्स काफी दिन तक दुकान में पड़े रहते हैं, इससे उसका क्रंच यानी खस्तापन कम हो जाता है। लेकिन जब उसे माइक्रोवेव में 5 सेकंड गर्म किया जाता है तो अंदर की नमी निकल जाती है और वो फिर से बन जाता है ताजा और खस्ता। जादू जैसा लग रहा है ना भाई? ये है साइंस, सिर्फ लैब में नहीं, चिप्स में भी काम करता है। ऐसे और मजेदार साइंस फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। चिप्स से भी ज्यादा क्रंची वीडियो आ रहे हैं।